ये देखिए दोस्तों, गमले में कैक्टस का पौधा कैसे धीरे धीरे निकलता है और फिर यह धीरे धीरे कैसे बड़े होता है। ये देखिए, धीरे धीरे कैक्टस का पौधा निकल रहा है। आप देख रहे हैं ना। देखिए, ये देखिए, ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ, बहुत मेहनत कर रहा हूँ। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपके पास मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे।